हेलो दोस्तों, मैं लाया हूँ आपके लिए आज एक बजिंगा का एक अनबॉक्सिंग वीडियो। जैसे मैं बहुत दिनों बाद ये अनबॉक्सिंग वीडियो डाल रहा हूँ। तो ये आज और मुझे एक नया पार्सल आया है अमेज़ोन की ओर से, मतलब बजिंगा की ओर से। तो इसका आज अनबॉक्सिंग करेंगे हम, ठीक है। तो इसका आज अनबॉक्सिंग करते हैं। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। टेक केयर एंड गुड बाय।